हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। ब्यूटी फ्रॉम हेल्थ चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी अदरक और शहद की हर्बल टी बनाना जिसको पीने से आपको यदि मौसम चेंज की वजह से कफ, कोल्ड, फीवर हो या फिर फ्लू हो तो ये सब में आपको यह बेहद लाभदायी होगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कैसे बनानी है अदरक और शहद की हर्बल टी। दोस्तों, सबसे पहले एक अदरक का टुकड़ा लें, 1 गिलास पानी लें और शहद लें। अब अदरक के 4 से 5 टुकड़े कर लीजिए और 1 गिलास पानी में उन टुकड़ों को डालकर अच्छे से उबाल लें और तब तक उबालें जब तक अदरक का रस उसमें अच्छे से घुल ना जाए और जो टी बनेगी उसका कलर हल्का पीला ना हो जाए। जब अदरक पानी में अच्छे से उबल जाए तो उसको छान लीजिए और छानने के बाद उसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शहद मिलाकर पीजिए। हाँ दोस्तों, ध्यान रहे शहद को अदरक के पानी के साथ उबाले ना। ऐसा करने से शहद में पाए जाने वाले तत्व खत्म हो जाएंगे। दोस्तों, अदरक की चाय में अमीनो एसिड और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। साथ ही साथ इसमें सोडियम, फास्फोरस, जस्ता, कैल्शियम जैसे तत्व भी मौजूद होते हैं। अदरक की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। गर्म होने के कारण ये सर्दी में और मौसम में होने वाले बदलाव में जो कफ, कोल्ड, फीवर होता है उसमें राहत देता है। साथ ही साथ शहद में नेचुरल एंटीबायोटिक के साथ एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले में होने वाली सूजन को खत्म करता है और कफ को दूर करता है। तो दोस्तों, यदि आप कफ, कोल्ड, फीवर से परेशान हैं तो आप इसे दिन में 2 से 3 बार सेवन करें। यदि आपको कोई समस्या नहीं है तो भी आप इसको ले सकते हैं, यह आपके सेहत के लिए लाभदायी होता है। तो दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे इसका फ़ायदा बाकी लोग भी उठा लें और साथ ही साथ अपने कमेंट कीजिए। और हाँ दोस्तों, यदि आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को क्लिक करें। ऐसा करने से आपको मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे।